तो फ्रेंड, ये मैं राइड कर रहा हूँ मिर्ज़ापुर शहर का, जो कि काफ़ी अच्छा है। और ये राइड करीब 2 बजे के आसपास का हो रहा है। और हालांकि देखा जाए तो मिर्ज़ापुर काफ़ी बड़ा में है। ये संकट मोचन मंदिर है। ये सिटी राइड, हालांकि मिर्ज़ापुर काफ़ी बड़ा में है तो ज़्यादा कवर करना थोड़ा मुश्किल होगा, फिर भी मैं आपको दिखा दूँ। मिर्ज़ापुर शहर भी बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं यहाँ खाने पीने वाली वस्तुएं ठीक है, नॉर्मल में है, ज़्यादा महंगा नहीं है। सिटी लाइट है। तिलियागंज। यहाँ पर थोड़ा सा एक प्रॉब्लम है, रोड थोड़ा सा चौड़ा नहीं है, फिर भी सही है। यहाँ पर हेलमेट बहुत कम दिख रहा है गाड़ियों पे, नाम मात्र का।
यानी कि जिससे हेलमेट पहनने वाले बहुत कम इधर। मैं जब से एंटर किया हूँ तब से देख रहा हूँ। तो फ्रेंड देखा जाए तो मिर्ज़ापुर काफ़ी बड़ा में है, तो मैं ज़्यादा राइड नहीं कर सकता, तो मैं छोटा सा दिखा दिया। और वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक करेगा, नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। तो एंजॉय करिए, धन्यवाद।